छोड़ो, सांस खींचो, रिलैक्स कर लो, एक बार और। चलिए टर्न करेंगे मेरी तरफ। चलो इधर। स्ट्रेट। राज भाई, स्पाइन को डीकंप्रेस करेंगे, सर उठा लो, ढीला छोड़ना, ठीक है। उठो, खड़े हो जाओ, चल के देखो जरा, एक बार चल के देखो, ठीक लग रहा है? रिलैक्स हो गया? बैठ जाओ। हेलो गाइस, तो मैं हूं डॉक्टर आर दिवाकर। तो मेरे साथ आज है राज। राज की एज 18 साल है। राज काशीपुर से आए हैं मेरे पास। राज बताओ जरा क्या प्रॉब्लम थी? मेरे को ज़रा शोल्डर में स्टिफनेस हो रही थी। काफ़ी अच्छा ट्रीटमेंट था और आज बहुत सेकंड अच्छा सेशन रिलैक्स था हो इनका मेरे पास। लास्ट वाला सेशन कब लिया था? गया। 6 टाइम हो गया ऐसे, याद नहीं थोड़ा बहुत। काफी टाइम नहीं, हो गया। काफ़ी टाइम हो गया। ठीक है, तो जितने भी व्यूअर्स हमारे देख रहे हैं, अगर किसी को भी नेक पेन, बैक पेन या किसी तरह की कोई स्टिफनेस से कोई परेशान है, तो वो एक बार आके विजिट फिर कर सकते हैं। बहुत अच्छा है।